हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हेमंत द ईडी गुरु में। आज हम टॉपिक लेके आए हैं डबल रिवेटेड लैप जॉइंट जिगजैग टाइप। तो जो इसमें रिवेट्स लगी हुई हैं वो जिगजैग प्रकार की हैं, और लेकिन रिवेट जो है वो दो लगी हुई हैं। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें, एकदम तल्लीनता से। ध्यान आपका यहीं पे होना चाहिए, तभी ये लेक्चर्स आपको समझ में आएंगे। और यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लें, और उसके बगल में जो बेल आइकन है, जो घंटी का निशान है, उस पर क्लिक कर दें ताकि मैं जो भी वीडियो डालूं वो तुरंत आपको मिल सके। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर, डबल रिवेटेड लैप जॉइंट जिगजैग टाइप। इसमें क्या होता है ये देखिए, ये दो प्लेट्स रखी हुई हैं और दो लाइन है रिवेट्स की, लाइन नंबर 1 और लाइन नंबर 2। ठीक है, तो अब देखिए अंतर क्या है जिगजैग में और चेन में। ये देखिए, ये है चेन जॉइंट। इसमें दोनों रिवेट आमने सामने मतलब बराबर में लगी हुई हैं, चाहे वो सबसे आगे वाली पंक्ति है, रो है, उसके पीछे वाली है या उसके पीछे वाली है। दोनों रिवेट्स क्या होंगी, आमने सामने लगी होंगी। किसमें? चेन टाइप में। अब बारी आती है जिगजैग में। जिगजैग में भी दो रो होंगी लेकिन रिवेट्स बराबर में नहीं होंगी। देखिए ये 3 रिवेट्स लगी हुई हैं। जिगजैग में एक बात और है, यदि एक रो में 3 लगी हुई हैं तो दूसरी रो में उससे एक कम होगी। देखिए इस रो में 1 2 3 रिवेट लगी हुई हैं, तो उसके बराबर में जो दूसरी रो है रिवेट की, उसमें केवल 2 हैं, तो 3 से 1 कम 2। दूसरी बात, इसमें जो रिवेट्स होंगी बराबर में नहीं होंगी। कहां पे होंगी? ये देखिए 2 रिवेट्स हैं, इनके बीच की दूरी होती है 3 × d। ठीक है, तो ये जो रिवेट होगी इन दोनों के बीच में लगी होगी। कैसे? सबसे पहले आप क्या करेंगे, इन दोनों के बीच की दूरी निकालेंगे। सपोज करिए ये है 40 मिलीमीटर। अब आप क्या करेंगे, यहां पर मतलब इसके बीचों बीच निशान लगाएंगे। तो अब यदि ये दूरी 40 है तो मध्य बिंदु कहां पे होगा? 20 पे होगा। ठीक है, अब इस बिंदु से यहां पर एक लाइन खींच देंगे। ठीक है, तो इस बिंदु पर लाइन खींचेंगे तो अब ये आप लाइन पहले ही खींच चुके हैं, तो आपने क्या किया, यहां पर निशान लगाया और एक गोला खींच दिया। ऐसे ही ये जो गोला होगा वो इन दोनों के बीच में बनेगा, लेकिन इस पंक्ति में। तो ये जो दूरी होगी यहां से लेके यहां तक, वो होगी यहां से लेके यहां तक की दूरी की आधी। ठीक है, अब देखिए, अब हम बात करते हैं फ्रंट की। तो फ्रंट में केवल आपको यही रिवेट दिखाई देगी सामने से। ये रिवेट चूंकि इस प्लेट के पीछे लगी हुई है, तो जब आप इस चीज को सामने से देखोगे तो इस रो में तो आपको रिवेट दिखाई देगी, लेकिन जब इस रो को आप देखेंगे तो बीच में आ रही हैं ये प्लेट, तो रिवेट आपको दिखाई नहीं देगी। और जब आप इसको बनाओगे तो आपको ये रिवेट दिखानी होगी डॉटेड लाइन से। ये देखिए इस तरीके से। तो ये जो रिवेट हमने दिखाई है कंटिन्यूअस लाइन से, ये रिवेट ये वाली है जो हमें साफ साफ दिखाई दे रही है। ये रिवेट जो है वो ये वाली है जो प्लेट के पीछे लगी हुई है। ये तो प्लेट के आगे है, लेकिन ये प्लेट के पीछे है। तो जब आप इस चीज को सामने से देखोगे तो आपको सामने से प्लेट दिखाई देगी, ना कि रिवेट। तो जब ऐसी कंडीशन हो तो फ्रंट व्यू में जो रिवेट दिखाई नहीं दे रही है, पीछे की तरफ है, उसको शो करेंगे डॉटेड लाइन से। ये देखिए, ठीक है। अब जब आप शेडिंग करेंगे तो जो रिवेट दिखाई दे रही है उस पर शेडिंग नहीं होगी, और जो रिवेट पीछे की तरफ है, मतलब सामने प्लेट दिखाई दे रही है, तो हमने क्या किया, यहां से लेके यहां तक पूरी शेडिंग कर देंगे इस रिवेट के अंदर से होते हुए। ऐसे ही ऊपर यहां से लेके यहां तक, और फिर यहां से लेके पूरा यहां तक। नीचे वाली प्लेट के लिए यहां से लेके यहां तक, और फिर यहां से लेके लास्ट तक।
आई बात समझ में? अब देखिए, तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि क्यों ये बनी डॉटेड और ये क्यों ये बनी कंटिन्यूअस। ठीक है, अब देखते हैं कि इन दोनों के बीच की दूरी क्या लेनी है जब हमारा रिवेट जॉइंट जिगजैग टाइप का है। तो जब हमारा रिवेट चैन प्रकार का होता था, जब हम ये दूरी लेते थे 2d + 6, और जब अगर ये रिवेट जिगजैग प्रकार का है तो दूरी आप लेंगे 2d। ठीक है, तो ये अंतर है इसमें, चैन में 2d + 6, बाकी ये दूरी तो m रहेगी। और जब आपका जॉइंट चैन टाइप जिगजैग टाइप का है तो इन दोनों रिवेट के बीच की दूरी होगी 2d, और ये यहां से यहां तक दूरी m रहेगी, यहां से यहां तक की दूरी भी m रहेगी। ठीक है, तो देखिए हमने यहां से यहां तक शेडिंग की और फिर यहां से लेके यहां तक, उसी प्रकार से यहां से लेके यहां तक और फिर यहां से लेके पूरा यहां तक। तो ये है इस जॉइंट का फ्रंट व्यू। तो पेपर में आपको दोनों व्यू ड्रॉ करने होंगे, फ्रंट व्यू भी और टॉप व्यू भी। तो अब हम फिर से क्या करेंगे, यहां से यहां तक की दूरी कैलकुलेट करेंगे, यहां से यहां तक की दूरी कैलकुलेट, यहां से लेके यहां तक। तो कितना है, ये है कितना m। ठीक, तो m की वैल्यू कितनी होती है, पहले हम लिखते हैं m प्लस यहां से यहां तक की दूरी 2d और यहां से यहां तक की दूरी m। तो क्या बना, 2m प्लस 2d, m की वैल्यू होती है 1.5 इंटू d प्लस 2d। तो 2 इंटू 1.5 3d प्लस 2d, दोनों को जोड़ा तो आंसर आया 5d। ठीक है, तो यहां से लेके यहां तक की दूरी कितनी निकल के आई, 5d। और d जो भी आप लेंगे उसमें 5 की मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो आपको यहां से यहां तक की दूरी मिल जाएगी। ठीक है, तो हम इस क्वेश्चन में डी लेंगे कितना, 20। ठीक है, तो जब हमने डी 20 ले लिया है, अब हम क्या निकालेंगे, प्लेट की थिकनेस। तो फॉर्मूला लगाते हैं, d बराबर 6√t, डी है हमारा कितना 20, 20 इज इक्वल टू 6 इंटू √t। अब रूट को हटाने के लिए मैं दोनों पक्षों का स्क्वायर कर दूं, तो 20 का स्क्वायर कितना होगा 400, 6 का स्क्वायर 36 और √t का स्क्वायर t। तो t की वैल्यू क्या निकल के आई, 400/36। तो हम इसको 4 से काट सकते हैं, 4 एकम 4 और 4 नाम 36। 100 में हमने 9 का भाग दिया, कितना निकल के आया, 9 एकम 9, 10 में से 9 गए 1, 0 उतारा 10 हो गया, 9 एकम 9, 10 में से 9 गए 1, नहीं जा सकता, पॉइंट लगाया और फिर 0 उतारी, फिर से भाग दिया, 9 एकम 9। तो कितना आंसर आया, 11.1 मिलीमीटर। 10 का भाग दिया इसमें, तो आंसर कितना आया, 1.11 मिलीमीटर। तो आप इसको 1.2 सेंटीमीटर आया, तो आप इसको 1.2 सेंटीमीटर ले सकते हैं। तो टी की वैल्यू कितनी आई, 1.2 सेंटीमीटर। तो देखिए ये दूरी हमने कितनी ली, 5d के बराबर, d लिया था हमने कितना 20, 20 पंजे 100, तो हमने 10 सेंटीमीटर की लाइन खींची। यहां से यहां तक की दूरी कितनी है
10। अब यहां से यहां तक की दूरी कितनी होती है 1m, और m की वैल्यू 1.5 इंटू डी, तो हमने मल्टीप्लाई की, जो भी वैल्यू निकल के आई वो हमने यहां से नापा और यहां पे निशान लगा दिया। तो हम कैलकुलेट कर लेते हैं। जरा ध्यान दीजिएगा कैलकुलेशन पे। m बराबर 1.5 इंटू डी, डी की वैल्यू हमने लिखी थी 20, 15 दूनी 30, 1 0, ये आ गई 30 मिलीमीटर या 3 सेंटीमीटर। तो यहां से यहां तक की दूरी 3 सेंटीमीटर, निशान लगाया। ठीक, अब यहां से यहां तक की दूरी कितनी होती है, डी होती है, इधर डी का आधा, इधर डी का आधा, डी कितना है 20, तो यहां से 10 मिलीमीटर, यहां से 10 मिलीमीटर, निशान लगाया और इन दोनों को यहां पर ऐसे हमने खींच दिया। उसके बाद जैसे हम रिवेट का हेड बनाते हैं उसी तरीके से हमने इसका हेड बनाया, ऐसे ही ऊपर ऐसे ही नीचे। ठीक है, अब जो दूसरी रिवेट बनने वाली है उन दोनों के बीच का गैप कितना होगा 2d, और 2d डी कितना है 20, 20 दूनी 40, तो यहां से यहां तक की दूरी कितनी होगी 40, निशान लगाया। यहां से हमने 10 इधर लिया, 10 इधर लिया, जैसे हमने यहां पे लिया था, और चूंकि जिगजैग है तो लाइन बनेगी डॉटेड। लाइन कैसी बनेगी डॉटेड, क्यों, क्योंकि ये जिगजैग है। ठीक है, और फिर इसी तरीके से हम यहां पर हेड बना देंगे। ठीक है, तो ये बन गया हेड, इसी तरीके से बनेगा नीचे की तरफ। तो ये हो गया डबल रिवेटेड लैप जॉइंट जिगजैग टाइप। कैसे कह सकते हैं जिगजैग टाइप, तो जिगजैग में पहचान करने का तरीका ये होगा कि एक रिवेट तो होगी कंटिन्यूअस लाइन से बनी हुई और दूसरी होगी डॉटेड लाइन से बनी हुई। और जब शेडिंग करने की बारी आएगी तो हम क्या करेंगे, जो रिवेट कंटिन्यूअस लाइन से बनी हुई है उसमें अंदर शेडिंग नहीं होगी, और जो डॉटेड लाइन से बनी होगी उसके अंदर शेडिंग होगी। इस तरीके से। आई बात समझ में। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और ड्रॉ करते हैं टॉप व्यू। कौन सा व्यू, टॉप व्यू। ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा क्या क्या हमें दिखाई देगा, या कौन कौन से कोने हमें दिखाई देंगे और कौन कौन से कोने छिपेंगे। तो ये देखिए, ये कोना दिखाई देगा ऊपर से, ये भी दिखाई देगा, ये दिखाई नहीं देगा, और ये भी दिखाई देगा। ठीक है, तो जो दिखाई देगा उसके लिए बनेगी कंटिन्यूअस लाइन। ये देखिए, ये लाइन इसके लिए बनी, यहां बनेंगी 2 लाइन, क्योंकि ये बिंदु और ये बिंदु एक सीध में नहीं है, तो इसके लिए अलग और इसके लिए अलग। ठीक है, ऐसे ही इसके लिए 2 बनेंगी, एक इसके लिए और एक इसके लिए। और एक लाइन इसके लिए, क्योंकि ये दोनों बिंदु एक सीध में हैं। ठीक है, तो ये आपके ऊपर है, आप इस प्लेट को ऊपर दिखा दो या इस प्लेट को, तो मैं इस प्लेट को ऊपर दिखाने जा रहा हूं। ठीक है, तो ये प्लेट कहां से कहां तक है, यहां से लेके यहां तक, तो मतलब ये प्लेट भी यहां से लेके यहां तक होगी। ठीक, और ऊपर वाली प्लेट, जो ये वाली प्लेट है वो यहां से लेके यहां तक है, तो ये यहां से लेके यहां तक होगी।
ठीक है, तो ये हमारी अब जो लाइन एक्स्ट्रा बची हुई है हम उसको इरेज कर देंगे इस तरीके से। ठीक है, अब इन लाइनों को हम नीचे तक लेके आए, ऐसे ही इस रिवेट के लिए नीचे लेके आए। अब यहां से यहां तक की दूरी होती है 0.8 इंटू डी, कितना निकल के आएगा 0.8 इंटू 20, 20 अट्ठे 160, 16 मिलीमीटर, तो कितना है 1.6 सेंटीमीटर। तो हमें पता है जब हम पहला गोला बनाएंगे तो जो गैप रखा जाएगा इस लाइन के बीच में और गोले के सेंटर पॉइंट के बीच में, इससे ज़्यादा होना चाहिए। तो हम लेते हैं 2.5 सेंटीमीटर, दो थोड़ा कम बैठेगा, लेकिन आप चाहें तो दो भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर मैं लेके चल रहा हूँ 2.5 सेंटीमीटर। तो मैंने यहाँ से 1 2 2.5 सेंटीमीटर की दूरी पर निशान लगाया। यहाँ से यहाँ तक की दूरी मैंने त्रिकाल में ली, इस गोले को सेंटर माना, इस बिंदु को सेंटर माना और ये गोला खींचा। ठीक, अब जो अगला गोला होगा वो कितनी दूरी पे होगा 3D, 3 इंटू डी, और डी की वैल्यू कितनी है 20, 20 में गुणा की 3 की 60, 6 सेंटीमीटर। तो यहां से हमने 6 सेंटीमीटर पे निशान लगाया। और उसी त्रिज्या से, जिस त्रिज्या से हमने ये गोला खींचा था, एक गोला और खींचा। सेम अगला गोला भी इससे 6 सेंटीमीटर की दूरी पे होगा। ठीक है, तो ये हमने यहाँ पे निशान लगाया 6 सेंटीमीटर पे। ठीक, अब देखिए इस लाइन पे जो गोला बनेगा वो उसका केंद्र बिंदु इन दोनों के बीच में आएगा। तो ये दूरी 6 थी, तो हमने पहले यहां पे निशान लगाया 3 सेंटीमीटर की दूरी पे, 1 2 3, और इस लाइन से हमने सीधी लाइन यहां पे ले आए। ठीक, ऐसे ही इन दोनों के बीच का बिंदु ये है, इन दोनों के बीच का बिंदु यहां पे आएगा, और इस बिंदु की सीध में हमने एक बिंदु यहां पे लिया, और दोनों बिंदुओं से हमने गोले खींच दिए। तो देखिए ये इसके और इसके बीच में ये गोला है, इसके और इसके बीच में ये गोला है। अब जिगजैग क्यों बोलते हैं? जब आप इनके केंद्र बिंदु को मिलाओगे ऐसे करके तो कैसी लाइन बनेगी? जिगजैग, इस तरीके से। देखिए इसे बोलते हैं जिगजैग। लेकिन पेपर में आपको ये लाइन नहीं बनानी, ये केवल समझाने के पर्पज के लिए था। इसी तरीके से अब जब टॉप से देखोगे तो ये हिस्सा दिखाई देगा, ये हिस्सा ये वाला हो गया, लेकिन ये हिस्सा आपको टॉप से दिखाई नहीं देगा। लेकिन ये है तो एक गोल अंदर से, भाई छेद जब होता है गोल होता है, तो ये हिस्सा भी गोल होगा लेकिन दिखाई नहीं देगा। तो हम क्या करेंगे, यहां से यहां तक की दूरी लेंगे, यहां से लेके यहां तक की ये दूरी ली, इसी गोले के जो हमने केंद्र बिंदु पहले लिया था वहां से सेंटर लिया और डॉटेड गोला बना दिया। तो ऐसे ही आपको हर गोले में खींचना है। ये हो गया। तो ये हुआ फ्रंट व्यू, और यहां से लेके यहां तक ये हुआ टॉप व्यू। अब देखिए
जितना गैप आपने यहां से यहां तक लिया था उतना ही गैप आप अब लास्ट बिंदु से नीचे की तरफ लोगे। तो सपोज करो ये कितना 2.5 था, कितना था ये 2.5 था। अब 2.5 गैप यहां से छोड़ा जाएगा, तो मैंने यहां से नापा और 2.5 सेंटीमीटर यहां आया। तो इन लाइनों को पहले हम नीचे की तरफ ले जाते हैं। ठीक है, तो 2.5 सेंटीमीटर यहां निशान लगा हुआ है। अब देखिए ये प्लेट ऊपर की तरफ थी, ठीक है, तो अब मतलब ये किनारा इससे दूर था और ये इसके पास है, तो जो दूर था वो पास होगा और जो पास था वो दूर होगा। तो ये किनारा इससे दूर था, अब यही किनारा इसके पास आएगा। ठीक है, तो ये प्लेट कहां से कहां तक थी, यहां से लेकर यहां तक। और ये प्लेट होगी यहां से लेके यहां तक, और इन दोनों लाइनों को आप यहां तक मिला देंगे। तो इस तरीके से जिग जैग जॉइंट कंप्लीट। ये हो गया फ्रंट व्यू और ये हो गया टॉप व्यू। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। अगले लेक्चर में हम जो टॉपिक पढ़ाएंगे वो होगा बट जॉइंट। ठीक है, बट जॉइंट में भी काफी टाइप हैं, सिंगल कवर प्लेट, डबल कवर प्लेट, उसमें भी चेन, सिंगल रिवेटेड, डबल रिवेटेड, और उसमें भी चेन और जिग जैग। तो 1 बाय 1 हम इस टॉपिक को पढ़ेंगे और आपको ये रिवेट का टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो अगले लेक्चर में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय।